अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन एक नए व्लॉग के साथ। दोपहर के 12 बज रहे हैं। ऊपर आया हूँ अभी अपने बर्ड्स को लुक आफ्टर करने। आज हमारी भजीज ने 2 एग दिए। ये देखो 2 नज़र आते हैं। वाह, उस दिन इसने 1 दिया था, आज इसने 2 दे दिए। इसको मैं ढक देता हूँ। भाई मसला बताओ क्या, ये जब बजीज अंडे देती है ना, अगर इनको कोई छेड़े या गुस्सा दिखाए तो ये अपने अंडे को ज़ाया कर देती हैं। तो हम एक चीज़ करने जा रहे हैं। उज़ैर जो है वो घास निकाल रहा है, क्योंकि बर्ड्स जो है ना हमारे वो थकन उतारने के लिए नहाएंगे कैसे, वो उज़ैर जो है ये हम घास निकाल रहे हैं यहाँ से। उज़ैर क्या होगा? हाँ, ये निकालेंगे यहाँ से। घास निकालिए, उस घास निकालिए, उसमें थोड़ा पानी डाला है ये। अब ये अंदर रखेंगे, ये देखते हैं क्या करते हैं। पानी डाल के घास गमलों में से थोड़ी सी निकालिए और नाशबू डालिए उसमें खुशबू के लिए। तो उज़ैर कह रहा है कि अंदर रखेंगे तो ये नहाएंगे। तो देखते हैं उज़ैर की बात सच होती है या नहीं होती। आप मोबाइल अंदर रखो। जो नेस्ट मटेरियल हमने घास थोड़ी सी पानी में मिला के और थोड़ी सी तुखमनी का नाशबू जो कहते हैं वो डाल के दिया था। उज़ैर ने कहा था कि नहाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ये खा रहे थे। तो ये अभी भी खा रहे हैं, ये सामने खा रहे हैं, ये देख रहे हैं मेरे पास। सबसे जो बड़ा है ना नर, सबसे बड़ा मेल ये है, ये सबसे बड़ा है माशाल्लाह, ये सबसे बड़ा है। खा रहे थे, आपने कहा था नहाएंगे, कहाँ खा रहे थे। ये तो इनका मुंड है, ये नहाए या खाएं, इनकी मर्जी। इनकी मर्जी, लेकिन आपने गलत बताया। आपने देखा बर्ड्स को हमने नेस्ट मटेरियल दिया, इन्होंने जो है वो खाया। अकॉर्डिंग टू उज़ैर कह रहा था कि ये नहाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं था, ये नहाए नहीं, इन्होंने नेस्ट मटेरियल खाया। उसके बाद जो है ये अभी ऊपर बैठे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो, ये ऊपर बैठे हुए हैं। दिल का ऑर्डर जो है वो दे दिया है 4x6 की। आप कहते होंगे कि अनीस यार डेली कहता है कि पिंजरे का काम स्टार्ट होगा, लेकिन स्टार्ट नहीं हो पा रहा, या एवं चवल मार रहा हूँ मैं। ऐसी बात नहीं है। ग्रिल मैंने ऑर्डर दे दी है, अब 2 दिन लगेंगे ग्रिल में। तो जब ग्रिल आएगी तो काम स्टार्ट होगा, चुनाई स्टार्ट हो गई। पहले चुनाई स्टार्ट नहीं होगी, जब ग्रिल आएगी तब चुनाई स्टार्ट होगी। तो सीमेंट बजरी वाला भी नियर है, जैसे ही ग्रिल आएगी हम अपन जाएंगे वहाँ और ऑर्डर दे के आएंगे। विदिन 15 मिनट्स में वो सारी चीज़ें मटेरियल आ जाएगा। फिर हम मज़दूर से चढ़वाएंगे। अभी अगर मैं चढ़वाता हूँ तो एक्स्ट्रा मुझे पैसे देने पड़ेंगे। जब मिस्त्री आएगा वो उसके साथ मज़दूर होगा तो उसमें ये चीज़ें ऊपर आ जाएंगी, तो हमारी पैसों की बचत हो जाएगी। बहुत बड़ी काफ़ी ग्रिल है, खूबसूरत लगेगी। उसमें जाली भी मैंने लगवाई है, तो इंशाल्लाह आएगी। इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। जब पिंजरा अपना बनेगा तो बहुत अच्छा लगेगा।
तो मिलते हैं कल एक नए व्लॉग के साथ। तो अपना ख्याल रखिए ढेर सारा, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो अल्लाह हाफिज़।